एंड स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल मेडिकल टिप्स में। आज हम आपके लाए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। ये कफ सिरप है, मतलब जैसे खांसी आती है और बलगम भी आता है और खराशें पड़ती हैं गले में, और बहुत ज़्यादा गले में खराशें पड़ने से जख्म हो जाता है गले में अंदर, तो कुछ चीज़ निगल नहीं पाते हो, पानी पीते हो तब दर्द होता है, गले सूज जाता है, तो उन बीमारियों को बहुत जल्दी ख़त्म करता है ये सिरप। ये कूका सिरप नाम से है, ये कफ सिरप है, कफ फाइटर, बहुत ही बेहतरीन ये है। फ्रेंड आज हम आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। कितनी एमआरपी में मिलता है, क्या डोज है, कैसे इस्तेमाल करते हैं और क्या यूजेज है, क्या साइड इफेक्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, फ्रेंड आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी जो है सबसे पहले आप तक पहुँच सके, आप उस जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। तो फ्रेंड जैसा कि देख सकते हैं आप, ये कूका कफ फाइटर सिरप है और ये फ्रेंड एक मुल्तानी कंपनी का है। ये आपने नाम तो सुना ही होगा, इसकी ये आयुर्वेदिक कंपनी है। ये मतलब कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मतलब इसका नुकसान नहीं है सिरप का। अब फ्रेंड इसकी मतलब सबसे पहले तो मैं एमआरपी की बात करता हूँ। ये कितने रुपए का मिलेगा आपको मेडिकल स्टोर से। ये आपको 82 रुपये यानी कि 82 रुपये का ये सिरप ले सकते हैं आप, मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा बहुत आसानी से। 100 ml का सिरप है ये फ्रेंड। और इसकी जो मैन्युफैक्चर डेट की बात करते हैं, ये 7/2019 हो रही है, मतलब इसकी मैन्युफैक्चर डेट इसमें बना है। एक्सपायरी हो रही है 6/2022, काफ़ी लंबी एक्सपायरी है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये जो सिरप है कूका कफ फाइटर, अब इसके यूजेस की बात करते हैं, कौन सी यूजेस में काम आता है, मतलब कौन सी बीमारियों में। जैसा कि आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है आजकल, देख रहे हैं मतलब खांसी का टाइम चल रहा है, बहुत ज़्यादा मौसम चेंज हो गया, काफ़ी ठंड सर्दियाँ हो रही हैं काफ़ी, तो खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और गले में दिक्कत हो रही है, खराशें वगैरह बढ़ रही हैं और सिर में दर्द होता है, मतलब ठंड के वजह से ही सिर में दर्द होता है और गले में खराशें वगैरह बढ़ती हैं, बहुत ज़्यादा ही खराशें पड़ती हैं, गले बलगम आ जाता है, बलगम आने की वजह से खांसी ज़्यादा आती है, सीना जकड़ जाता है बिल्कुल। तो आप उस कंडीशन में सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन सिरप है। तो फ्रेंड आपको कैसे भी अगर गले में दिक्कत हो, गले की प्रॉब्लम से खराशें पड़ती हो, गला सूज गया हो, यू टॉन्सिल हो जाते हैं, बुल निकल गए हैं आपके गले में ठंड की वजह से, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करें। बहुत ही बेहतरीन सिरप है फ्रेंड। ये तुरंत रिलीफ देता है बहुत जल्दी, और ये सब देसी दवाई से बनाया गया है फ्रेंड। एक नज़र डालते हैं इसमें क्या क्या डाला गया है इसमें। ये देखते तुलसी है और वंश है और कटाकरी है और पीपल है, ये काफ़ी देसी दवाइयों से बनाया गया है फ्रेंड। ये सब चीज़ें डालकर इसमें मिला के बनाया गया है, बहुत ही बेहतरीन सिरप है। अब इसके मतलब डोज की बात करते हैं। इसकी डोज जो है 1 साल से 6 साल तक का बच्चा है तो उसके हाफ चम्मच मतलब 3 टाइम दे सकते हैं, कुछ खाने के बाद, मतलब खाना वाना खाने के बाद, नाश्ता उस्ता, या बच्चा चाय पी रहा है, चाय दूध पी रहा है, दूध पिलाने के बाद दे सकते हैं। और 6 साल से 12 साल का बच्चा है ऊपर है तो एक एक चम्मच आप 3 टाइम दे सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। और अगर 12 साल से बच्चा ऊपर बड़ा है तो उसे आप 10-10 ml 3 टाइम दे सकते हैं। यानी कि इसमें दिखाऊंगा मैं आपको खोल के ये किस स्टेप से होता है फ्रेंड, मतलब कैसे सिरप निकलता है फ्रेंड, दिखाएंगे हम आपको इसमें। ये फ्रेंड देख सकते हैं फ्रेंड, सिरप ये निकल चुका है फ्रेंड। ये बहुत ही बेहतरीन सिरप है फ्रेंड। ये जैसा कि देख सकते हैं, फ्लेवर जो है इसका बहुत टेस्टी फ्लेवर है इसका जो फ्लेवर बहुत टेस्टी है फ्रेंड। ये स्टेप से ये इतनी बड़ी बोतल में होता है, 100 ml की बोतल में होता है, स्टेप्स होता है। बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर है और अच्छी कंपनी का ब्रांड। ये सिरप ऐसा है, कोई सी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं आप, कोई सी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा, कहीं पर भी आप इस टैबलेट को, इस सिरप को ले सकते हैं। ये बहुत ही नामी गिरामी मतलब सिरप है, कूका कफ फाइटर सिरप है। मतलब कैसे भी आपको बलगम आता हो और खांसी आती हो, खराशें पड़ती हो, गले में जलन पड़ती हो, गला सूज गया, आवाज़ नहीं निकल रही है, आवाज़ भारी निकल रही है, इन कंडीशन में आप इस्तेमाल करें। बहुत ही बेहतरीन सिरप है। गुनगुने पानी के साथ लेना है आपको सिरप, दिन में 3 टाइम लेना है, एक चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर, 1 चम्मच शाम, नाश्ता करने के बाद ही लेना है या खाना खाने के बाद फ्रेंड। ये चीज़ ध्यान रखना है फ्रेंड। और फ्रेंड एक बात और बता दूँ आपको, अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करना है, पहले तो कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसकी सिरप का इस्तेमाल करना है, फिर भी आप नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें या कोई अपने फ्रेंड डॉक्टर उससे सलाह ले लें, जानकारी ले लें, फिर उसके बाद सिरप का इस्तेमाल करें। फ्रेंड हम आपको ये वीडियो बनाते हैं, हम आपको बताते हैं वीडियो के बारे में, तो हम आपकी नॉलेज को बढ़ाने के लिए बताते हैं, ताकि ये नहीं आप हम जो बता रहे हैं दवाई, इसका आप खुद इस्तेमाल करें और मतलब अपने पेशेंट को इस्तेमाल करवाएं। पहले अपनी जानकारी लें, जानकारी लेने के बाद ही इस्तेमाल करें। कोई सी दवा हो, अंग्रेजी दवा कोई सी हो, जो तो देसी दवाई है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है फ्रेंड। ये चीज़ ध्यान रखें फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, और दवाई की जानकारी जानना चाहते हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। ठीक है फ्रेंड्स।